आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही आसान और मजेदार रेसिपी जो है इमली की चटनी। आप बहुत सारी चीजों के साथ इसको यूज कर सकते हैं, लाइक समोसे, पकोड़े। इसको एंजॉय करें, बहुत ही मजे की बनती है। सबसे पहले आपने लेना है इमली का पानी। वो आपने इमली भिगो देनी है और उसका पानी आपने यूज कर लेना है, गुठलियां निकाल दें। उसके अंदर आपने डालनी है चीनी और साथ में को डालने हैं स्पाइसेस में आप डालेंगे लाल मिर्च का पाउडर, कुटी हुई लाल मिर्च, नमक, जीरा और साबुत धनिया। इन सब चीजों को अच्छी तरह से मिक्स करके आपने इसको पकने के लिए चूल्हे पे रख देना है। आपने जितना चाहे उसे गाढ़ा रखें, बहुत ज्यादा गाढ़ा नहीं करना क्योंकि फिर बाद में ठंडा होने के बाद ही मजीद गाढ़ा हो जाएगा। अपने हिसाब से आपने चीनी और नमक डालना है जितना आपको खट्टा या मीठा पसंद हो। और आपकी मजेदार सी इमली की चटनी 5 मिनट में बनने वाली बिल्कुल तैयार है और आप इसको एंजॉय करें और मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।